गौरैया को खाने के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। दोस्तों, पक्षी अपनी दिशा पृथ्वी की मैग्नेटिक फील्ड से डिसाइड करते हैं, लेकिन आजकल मोबाइल टावर्स की रेडिएशन ने पृथ्वी की मैग्नेटिक फील्ड को बहुत डिस्टर्ब किया है, जिस कारण इन पक्षियों को अपनी डायरेक्शन डिसाइड करने में अब बहुत प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे रीजंस जो जिम्मेदार है गौरैया को हमारे पर्यावरण से दूर करने में। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा, और अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।